नमस्कार दोस्तों, आज मैं पुनः उपस्थित हूँ अपने चैनल हेल्थ केयर पर एक नए टॉपिक के साथ। जी हाँ, जैसा कि आप सभी आदमी जानते हैं कि जब भी मैं अपने चैनल पे आता हूँ तो कोई न कोई नया टॉपिक लेके आता हूँ। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ ये टॉपिक है आयुर्वेदिक मेडिसिन। आयुर्वेद से रिलेशन रखता है और इसका उपयोग आपके लाइफ में क्या है, इसका क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकता है और या इससे आपको क्या नुकसान हो सकता है, मैं उसी संबंधित आप जानकारी देने का प्रयास करूंगा। सर्वप्रथम मैं बताना चाहूं कि आज जो मैं मेडिसिन को शामिल किया हूं ये है दसमूला रिस्ट। दसमूला रिस्ट लिक्विड है, आयुर्वेदिक लिक्विड है, जो कि इस वक्त जो मेरे हाथ में देख रहे हैं इसे डाबर कंपनी बनाता है, जो कि बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। डाबर कंपनी कहें तो बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है, मार्केट में इजीली अवेलेबल ब्रांड है। ये डाबर कंपनी का फॉर्मेशंस है और इसकी अगर मैं बात करूं तो इस वक्त जो बोतल है ये कांच की बोतल है और इस पर डाबर का क्लियरली सिंबल दिया गया हुआ है। देखिए इस पर सिंबल है डाबर का और लिखा हुआ भी है डाबर, तो डाबर से रिलेशन रखता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये बात। दूसरी बात मैं करूँ तो ये कांच की बोतल में आता है, इसीलिए इसे यूज करने से पहले से बहुत ही संभाल के रखना होता है। तीसरी बात मैं अगर करूँ तो ये 680 ml की ये बोतल है। ये जो इस वक्त मेरे हाथ में आपको ये बोतल दसमूला रिस्ट की दिख रही है, ये बोतल 680 ml की है, जिसकी प्राइस की मैं अगर बात करूं तो इसका प्राइस 180 रुपीज पड़ता है, 180 रुपया पड़ता है, जो कि बहुत ही कम है और बहुत ही कम दामों में आप इसे परचेज कर सकते हैं और इसका अधिक से अधिक बेनिफिट उठा सकते हैं। दसमूला रिस्ट एक ऐसा दवा है 90% लेडीज इसका उपयोग करता है और ऐसा लोगों का मानना है कि ये लेडीज के लिए ही मेनली बन के आया है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। इसे जेंट्स भी उपयोग कर सकते हैं, लेडीज भी उपयोग कर सकती है, कोई तरह की परेशानी नहीं है। ये इसमें कुछ ऐसे पेड़ पौधे के मिलावट से बना होता है, जड़ी बूटी का कुछ ऐसा मिश्रण होता है जो आपके शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो मैं आपको बता दूं कि इसका उपयोग आपको किन किन कंडीशनों में बेनिफिट दिला सकता है। तो सर्वप्रथम मैं बता दूं कि अगर आप कफ के प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं, बलगम आपके नाक के द्वारा या मुंह के द्वारा आपके बाहर आ रहा है, बलगम बन रहा है आपके चेस्ट में, उस कंडीशन में आप इसका उपयोग इजीली कर सकते हैं। उससे रिलीफ दिलाने में यह बहुत ही कारगर दवा माना जाता है। अगर मैं दूसरा बात करूं तो बलगम के अलावा आपका जो है डाइजेस्टिव सिस्टम डाइजेशन में ये बहुत ही कारगर दवा है। आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रॉपर वे में वर्क करने के लिए ये बाध्य करता है। ये दवा अगर आप रेगुलर लेते हैं तो ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रभावित करता है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को सुधारने का कार्य करता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इसका तीसरा उपयोग का मैं बात करूं तो एनीमिया। बहुत सारे लोगों में ऐसा होता है कि ब्लड की कमी हो जाती है, ब्लड की कमी के प्रॉब्लम को ही हम एनीमिया बोलते हैं। एनीमिया जैसे डिजीज में इसका बहुत ही उपयोग किया जाता है, बहुत ही फायदेमंद होता है, इसीलिए इसे लेडीज मुख्य रूप से इसका उपयोग करती है। इसका मेन कारण यही है कि ये एनीमिया जैसे बीमारियों को दूर करने का कार्य करता है। और लेडीज में जैसा कि हम सभी आदमी जानते हैं, डिलीवरी होता है उसके बाद भी उस समय भी उसका ब्लीडिंग होता है, बहुत ज्यादा ही ब्लीडिंग देखने को मिलता है, जो उसके लिए घातक होता है। उसके शरीर में ब्लड की कमी पहुंचाता है। उसे कंप्लीट करने के लिए, उसे पूरा करने के लिए ये डाबर का जो है आपको दसमूला रिस्ट ये बहुत ही कारगर दवा है। इसे लेने से उसकी ब्लड की कमी जो होती है उसे हद तक कंट्रोल करने में मदद मिलता है। इसके अलावा भी उसमें कई तरह की समस्याएं लेडीज में आती है, तो लेडीज इसे अधिकतर लेडीज इसे लेना पसंद करती है, यही कारण है। अगर जेंट्स को भी अगर कफ का प्रॉब्लम है या एनीमिया जैसे प्रॉब्लम्स है, ब्लड की दिक्कत है, ब्लड की कमी है, तो उसको दूर करने के लिए इसको उपयोग कर सकता है। मैं बात करूं तो डाइजेशन का प्रॉब्लम्स लेडीज हो या जेंट्स हो, दोनों में हो सकता है। उसे प्रॉपर वे में वर्क करने के लिए ये कार्य करता है। इसका लेने का सही प्रोसेस क्या है, मैं उस संबंधित भी कुछ जानकारी आपको दे दूं। तो इसे लेने के लिए आपको जो है एक गिलास पानी लेकर के उसका चौथाई भाग आपको लेना है। एक गिलास पानी का चौथाई भाग लेकर के उसे गुनगुना कर ले, हल्का गर्म कर ले, सुसुम कर ले पानी को, और उसे ठंडा करके पुनः उस पानी में 2 मुन्ना आप एक टाइम में मिला करके सुबह और शाम दोनों ही टाइम ले सकते हैं। अगर ऐसा आप करते हैं तो 2 से 4 दिन में आपके एनीमिया जैसे प्रॉब्लम्स, डाइजेशन की प्रॉब्लम्स और कफ की प्रॉब्लम्स, तीनों ही प्रॉब्लम्स बहुत ही जल्द, बहुत ही कम समय में आपको सॉर्ट आउट हो जाता है। अगर आप इसे लेना पसंद करते हैं तो ये आपके लिए बेहतरीन आयुर्वेदिक दवा है। कुछ साइड इफेक्ट के बारे में भी जानकारी ले लें।
इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये आयुर्वेदिक है और आयुर्वेदिक में अधिकतर मेडिसिन ऐसे होते हैं जो किसी ने पेड़ पौधे से मिलकर बना होता है और उसका कोई विशेष साइड इफेक्ट देखने को हमें नहीं मिलता है। तो इसी प्रकार से अगर मैं दशमूला रेस्ट के बारे में भी बात करूं तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर फिर भी आपको कुछ ऐसा लगे वोमिटिंग वगैरह इसको लेने से अगर लगे जो वोमिटिंग हो सकता है, पॉसिबल है, तो आप अपने नियरेस्ट डॉक्टर से संपर्क करें। धन्यवाद मेरे वीडियो को देखने के लिए।